अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सो फाइनली गाड़ी रेडी हो चुकी है और हमारा जो डिटेलिंग का फेज़ था वो कंप्लीट हो चुका है। मैं साथ साथ आपको जो मैंने फुटेज बनाई हुई हैं जो वो मैं आपको शेयर करता रहूँगा। साथ साथ डैशबोर्ड का जो प्रोसेस था वो भी कंप्लीट हो गया था, फिटिंग हो गई थी। सो आपको मैं डिटेल से बताता चलूँ स्टेप बाय स्टेप जो हमने इसमें चीज़ें की हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम इसको डेंटर के पास लेकर गए। इसकी सारे जो डेंटिंग वर्क है वो हमने किया। फ्रंट का बम्पर चेंज हुआ। इसके अलावा लाइट्स की बफिंग हुई, साफ़ हुई लाइट्स। बैक एक लाइट का जो शीशा था कवर वो चेंज हुआ और उसके बाद हमने इसका जो मल्टीमीडिया स्टीयरिंग था वो इंस्टॉल करवाया। इसके अलावा एलसीडी चेंज हुई क्योंकि जो इसमें पुरानी एलसीडी थी उसका ब्लूटूथ नहीं था उसके अंदर, तो हमने प्रेफर किया कि इसमें इसकी एलसीडी चेंज हो ताकि ये मल्टीमीडिया स्टीयरिंग और ये सारी चीज़ें इसके साथ यूज़ हो सकें। इसके अलावा मैं आपको बताता चलूँ कि मैकेनिकली गाड़ी में कोई एज सच वर्क था नहीं। रूटीन की ट्यूनिंग, ऑयल चेंज, ये सारी चीज़ें हुई गाड़ी में और सस्पेंशन गाड़ी का बिल्कुल स्मूथ था। टायर्स हमने चेंज किए क्योंकि इसके जो टायर्स इसमें आए थे वो बिल्कुल फ्लैट हो चुके थे। रिम्स मैंने इसमें इंस्टॉल करवाए, रिप्लेस करवा दिए क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी रिम टायर का सेट पड़ा हुआ था, तो मुझे नए टायर्स लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी। जहाँ तक डिटेलिंग की बात है तो गाड़ी काफ़ी गंदी हालत में थी। बहुत बुरी कंडीशंस थे गाड़ी के, इंटीरियर के भी और एक्सटीरियर के भी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी और मैं कोशिश करूँगा कि आगे भी आपके लिए ऐसे ही इंफॉर्मेटिव कंटेंट्स लेकर आता रहूँ। और काफ़ी सारी चीज़ें मिस हुई इस वीडियो में क्योंकि ये हमारी पहली वीडियो थी और मैं कोशिश करूँगा कि आगे मैं जितना कवर कर सकूँ करूँगा इंशाल्लाह। सो अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़। No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far. Get to glass. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, then amateurs have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up,
yeah, shooting, yeah, shooting, yeah, shooting, yeah, shooting shots.